हेलो गाइज, वेलकम टू माय चैनल टेक विथ मस्ती। और आप सभी लोग जितने भी लोग देख रहे होंगे उसमें से 90% लोग या तो यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो यूट्यूबर हैं। तो यूट्यूबर जो बनना चाहते हैं उसके लिए सबसे पहले उसको वीडियो क्वालिटी सुधारनी पड़ती है। और वीडियो क्वालिटी के अंदर ऑडियो का बहुत मेन रोल रहता है। बिना ऑडियो को वीडियो एक तरह से इम्पॉसिबल ही होती है और अच्छा भी नहीं लगता। तो और ऑडियो भी सही करने के लिए आप सभी लोगों को बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट वगैरह लगते हैं और वो साउंड इफ़ेक्ट मैं भी देने वाला हूँ 30+ ऐसे साउंड इफ़ेक्ट जो बड़े बड़े यूट्यूबर यूज करते हैं। तो सबसे पहले मैं उसे वीडियो के अंदर डाल दूँगा ताकि आप सुन सकते हो और नाम भी उसका जान सकते हो। तो अभी बहुत सारे लोग डाउनलोड लिंक पे क्लिक भी कर दिए होंगे, पर मैं उसे बता देना चाहता हूँ कि उसमें अभी पासवर्ड लगा है जो कि वीडियो में ही मिल जाएगा। इसलिए मैंने पासवर्ड लगाया ताकि वीडियो लोग पूरा देखें, उससे मेरा भी फ़ायदा आपका भी फ़ायदा। तो अभी हम सुनाते हैं सभी साउंड इफेक्ट को, तो चलिए शुरू करते हैं।